नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल कान्हा रिपेयर पर। आज के इस टॉपिक में वीडियो बना रहा हूं दोस्तों कि अगर आपके पास वॉशिंग मशीन है और जो ड्राई वाला ड्रम है उससे अगर आवाज़ आ रहा है तो उसे आप किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं। इसमें आवाज़ आता है दोस्तों, जब भी हम ड्राई करने के लिए डालते हैं कपड़े को तो यहाँ पर आवाज़ आता है घिसने का, और इसे हमको ठीक भी करना चाहिए दोस्तों, नहीं तो फिर आपके जो वॉशिंग मशीन में ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम जो है आ सकता है। तो उसको हम किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो उनके लिए हमको सबसे पहले तो मैं चेक करके दिखा देता हूं दोस्तों कि किस प्रकार से आवाज़ आता है। तो मैं इसे ऑन करता हूं और आप इसे देख सकते हैं कितना हिल रहा है मशीन जो है, और उसके बाद में आप देखिए इसमें आवाज़ भी जो है आ रहा है, और इसमें अगर हम ज़्यादा कपड़ा डालेंगे तो ये और ज़्यादा आवाज़ करने लगता है। इस तरीके से अगर आपके वॉशिंग मशीन में आवाज़ आ रहा है तो इसको आपको ठीक करना होगा दोस्तों। उनके लिए मैं अभी आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से इसको ठीक कर सकते हैं। तो इसको मैं सबसे पहले तो ऑफ कर देता हूं, और इसे हमको ओपन करना है दोस्तों। तो आपको एक पेचकस के माध्यम से इसको आपको ओपन कर लेना है। देखिए इस प्रकार से ओपन करना है, आराम से ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ओपन कर लेना है। और ये जो ड्रम होता है दोस्तों उसके नीचे में एक सॉफ्ट लगा रहता है, वो सॉफ्ट में हमको ऑयल डाल के देखना है दोस्तों। इसमें ज़्यादा छिड़खानी हमको नहीं करना है, केवल ऑयल डाल कर देखना है, क्योंकि वहाँ पास जंग लग जाया रहता है। इसके वजह से आवाज़ करता है, क्योंकि हमारा जो ड्रम होता है वो स्मूथ चलता नहीं है, उसके वजह से यहाँ से आवाज़ आता है। तो हम सबसे पहले ऑयल डालेंगे, और वहाँ पर एक वाशर भी होता है। अगर वो वाशर कट जाता है तो हमारा जो मशीन है उसमें भी पानी जा सकता है। तो इनको आपको बिल्कुल ध्यान देना है। तो देखिए मैं यहाँ से ऑयल डाल रहा हूँ, हाथ को अंदर ले जाना है, आसानी से चला जाएगा। सॉफ्ट को पहले टच करके देखना है, सॉफ्ट नीचे में टच करना है, फिर उसी में हमको डालना है ऑयल को थोड़ा सा। तो देखिए मैंने पहले टच करके देख लिया, फिर ऑयल को वो सॉफ्ट में डालूंगा हल्का सा। उसके बाद मैं अभी आपको दिखाऊंगा दोस्तों इसको चला के। देखिए अब इसको लगाना है, इस प्रकार से हम इसको लगा सकते हैं, और यहाँ से हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये लग जाता है। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से हम लगा सकते हैं। अब मैं एक कपड़ा डाल देता हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ कि इसका जो आवाज़ है वो कम हुआ कि नहीं हुआ। तो देखिए मैं अभी सॉकेट में लगा दिया और ये ऑन करके आपको दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं दोस्तों इसका आवाज़, और ये जो मशीन है वो बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप अपने वॉशिंग मशीन को ठीक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी प्रकार के नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल कान्हा रिपेयर को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।